जल्दी करो, ये मरने वाला है। इसे वहां ले चलते हैं जहां ये जिंदा रहे। तुमने सलाहुद्दीन की मौत का ढोंग रचाया और उसे कैद कर लिया। अब उसे सीधी तरह मेरे हवाले कर दो। मैं सलाहुद्दीन को कत्ल कर चुका, और अगर वो इसके बावजूद जिंदा है तो मैं नहीं जानता वो कहां है। अगर सलाहुद्दीन जिंदा होता और हमारी कैद में होता तो क्या जंग रोकने के लिए उसका इस्तेमाल न करते हम? जिस तरह सुरैया खातून को इस्तेमाल कर रहे हो, एक मासूम लड़की को अगवा करके समझते हो बोरो कबीले को हमारे खिलाफ कर दोगे। जंग और मोहब्बत में सब कुछ जायज होता है। तो मैं भी आजाद हूं, चाहे जो करूं। अब पहले उन्हें तलाश करूंगा जिन्होंने सलाहुद्दीन को अगवा किया, और फिर अस्कलान फतह करूंगा। यूं तुम्हारे सारे मंसूबों पर पानी फेर दूंगा। और अब तुम इन बहादुरों को यहां से जाने दो। ये हमारे कैदी हैं क्योंकि इन्होंने हमारे शहर में घुस के कत्लो गारत की है, और आप एक जंगी सिफारतकार के तौर पर जो कहना चाहते थे कह चुके। अब चले जाएं यहां से और खामोशी से जंग के फैसले का इंतजार करें। मैं वो जंगी सिफारतकार हूं जो तलवारों से भी बात करता है। जब मैं कुछ कहता हूं तो मेरी तलवार उस पर खून से मोहर लगाती है। ये खंजर तुम्हारे सीनों में भी उतर सकते थे, लेकिन तुम्हें सिखाने के लिए फिलहाल इतने ही जंग के आदाब काफी हैं। बाकी आदाब मैदान जंग में सिखाऊंगा। अगर आप खून बहाएंगे तो फिर मैं भी खून बहाऊंगा। तो अपने तीरों से मेरा सीना छलनी कर दो। इंतजार किसका है तुम्हें? अगर एक कतरा भी खून का बहाया तुमने तो मैं यहां खून की नदियां बहा दूंगा, और मेरा एक इशारा मिलते ही मेरी फौज तुम्हारे इस कले को तुम्हारी कब्र बना देगी। इसका जवाब आपको मैदान जंग में मिलेगा। मैं आपको और आपकी फौज दोनों को तबाह कर दूंगा, और आपका तख्त छीन कर आपको तारीख में दफन कर दूंगा। ऐसे ही बात कर रहा था तुम्हारा बाप भी तो, लेकिन मेरे खंजर ने उसे चुप करा दिया। तुम दोनों की तकदीर भी तुम्हारे बाप से मुख्तलिफ ना होगी। आपने हमसे हमारे प्यारे छीनकर हमें दुख पहुंचाया, इसलिए हम भी आपको आपकी मोहब्बत इस्मत खातून के जरिए दुख पहुंचाएंगे। उस वक्त देखेंगे। तुम जिसे चाहो अपने साथ मिला लो, मुझे कोई परवाह नहीं, क्योंकि तुम लोगों के लिए मैं अकेला ही काफी हूं। इस वक्त सलाहुद्दीन को ढूंढने जा रहा हूं मैं, और जब सलाहुद्दीन के साथ अस्कलान वापस आऊंगा तो यहां अपनी फतह का झंडा गाड़ दूंगा।